हेलो फ्रेंड्स, वेलकम। मैं ये दो हंसों का जोड़ा बना रही हूँ, जिसे मैंने कार्डबोर्ड में ड्रॉ करके उसे कट कर लिया है। फिर मैंने वॉल पुट्टी लिया है। वॉल पुट्टी में मैंने थोड़ा सा पानी मिलाकर एक टाइट डो रेडी कर लिया है। इस मैंने कार्डबोर्ड में फिर ग्लू लगाकर उस डो को मैंने चिपका दिया है। इसे धीरे धीरे मैंने उंगली से फैला दिया है। इसी तरह से मैंने दोनों कार्डबोर्ड में मैं अच्छी तरह से वॉल पुट्टी फैला दूंगी। फिर उंगली में थोड़ा सा पानी लगा के इसे स्मूथ कर लूंगी। ये देखिए, मेरा ये सूख चुका है। सूखने के बाद मैं इसे सैंड पेपर से घिस के स्मूथ कर लूंगी सरफेस। फिर डस्ट रिमूव करके मैं इसे एक्रिलिक कलर से कलर करूंगी। मैं पहले एक बेस कलर कर लूंगी। फिर बेस कलर जब सूख जाएगा तब मैं इसे कौन सा डिज़ाइन करूंगी उस हिसाब से मैं स्केच कर लूंगी। फिर डॉट टूल से मैं धीरे धीरे डिज़ाइन को बनाऊंगी। मेरा वीडियो प्लीज़ स्किप करके ना देखें और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ, आप मेरे साथ इसी तरह से बने रहिए। मैं ये दोनों डक इसी तरह से बना लूँगी। हंसों को पूरा कंप्लीट करने के बाद मैं इसे वार्निश कर लूँगी। वार्निश करने के बाद इसे मैं ड्यूल टेप से वॉल में चिपका दूंगी। इससे एक होम डेकोर तैयार हो जाएगा। आप इसी तरह से वीडियो को देखिए एंड तक।